अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने सुनने वाले को खुश आमदीद। तमाम दोस्तों को हम अपने चैनल ऑल द थिंग्स व्हाट यू वांट में खुश आमदीद कहते हैं। और आज हम एक न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम देखेंगे कि हम 12 वोल्ट्स अडाप्टर के साथ एक स्मॉल मिनी फ़ैन को किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। ये देखें इस फ़ैन को हमने इस अडाप्टर के साथ किस तरह से कनेक्ट करना है, यानी कि जो इसके जो कनेक्टिविटी है वो कैसे पॉसिबल है। ये देखें ये जो सिंपल वायर है इसको हमने इस अडाप्टर के साथ किस तरह से कनेक्ट करना है। अगर आप इसकी वायर को ज़्यादा लेंथी करना चाह रहे हैं तो आप इस पिन को काट के इसके साथ वायर भी जोड़ सकते हैं, लेकिन इस ऐसा करने के बाद ये जो अडाप्टर आपके किसी इस्तेमाल में नहीं रहेगा। ठीक है, तो इसके आगे एक पिन्स वगैरह लगती है जिसमें ये 4C पिन को कनेक्ट किया जाता है, लेकिन आज वो हमारे पास मौजूद है, लेकिन बताने का मतलब ये है कि उसके बगैर आप इसको किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। ये देखें ये देखें इसको, यानी कि इसके बगैर हमने इस फ़ैन को इस अडाप्टर के साथ कनेक्ट करना है। ये देखें जो फ़ैन अभी बिल्कुल न्यू है इसको हमने इसके साथ कनेक्ट, यानी कि इस पिन के साथ 4C सॉकेट के साथ, यानी कि इसके बगैर हमने इसको अडाप्टर के साथ कनेक्ट करना है। तो देखते हैं कि ये कैसा है पॉसिबल है। इसके लिए हमें इस यानी कि लकड़ी के एक टुकड़े की ज़रूरत पड़ेगी। ये पीस है एक लकड़ी का, ठीक है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, एक सोल्डरिंग आयरन की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, और देखते हैं कि इसको हम अडाप्टर के साथ किस तरह से कनेक्ट करते हैं, और इसको हम बाद में चलाकर भी देखेंगे कि ये कैसे वर्क करता है। ये देखें, सबसे पहले तो इसकी जो वायर है ये इसको आगे से हमने सोल्डरिंग कर लेना है ताकि ये अच्छे से इस पिन में एडजस्ट हो जाए। तो फ़ैन को हम साइड पे रख लेते हैं। ठीक है, इस अडाप्टर को भी साइड पे रख लेते हैं और कैमरे को सेट कर लेते हैं इधर। ये ठीक है ऐसे। तो इसको हमने ये देखें, इसको हमने आगे से सोल्डरिंग कर लेना है ऐसे। ठीक है, और अब इस अडाप्टर को इसको ओपन करेंगे। ये देखें, ये इसको
अब हमने करना है कि इस अडाप्टर को हमने कनेक्ट कर लेना इधर, ठीक है। और ये पिन हमारे पास मौजूद है इधर, ये देखें, ये देखें। और इसको हमने इसमें कनेक्ट करके देखना है कि इसमें से जमा नफ़ी की यानी कि प्लस माइनस की कौन सी है। तो हम फ़ैन को भी इधर सामने रख लेते हैं, ये देखें, ये देखें। तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं इधर, ये देखें। इसको हमने इसमें एडजस्ट करना है, ये देखें, ठीक है। इसको और अब जो है ये बगैर उस पिन के ये हमने इसको ऑन कर लेंगे। देखें आपके सामने जो फैन है जो मेन पॉइंट है, इस वायर को हमने इसके, ये देखें, वो देखेंगे। तो अभी जो काम है इस यानी कि इस लकड़ी के जो पीस है, ये जो लकड़ी का, इसकी मदद से हमने इस वायर को स्पिन में सेट करना है। तो वो देखते हैं हम। ये देखें, सबसे पहले तो आपने इसे इसमें लगा दिया। इसमें लगाने के बाद आपने इसको आगे से काट लेना है, ये देखें, इसकी मदद से ये आगे से काट लिया, ठीक है। और इसको हमने इस वायर को इसमें एडजस्ट कर लेना है ऐसे, ठीक है। इसमें एडजस्ट करने के बाद इसको यानी कि लकड़ी के जो पीस है इसको इसमें वायर के साथ इसमें एडजस्ट करना है, ये देखें, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद आपने करना यह है कि इसको ऐसे, ये देखें, ये देखें, ठीक है। ये देखें, फ़ैन जो है अभी आपके सामने ऑन है, ये देखें, यानी कि फ़ैन अभी चल रहा है, ठीक है। तो अब जो है देखें, जो मैं आपको जूम करके दिखाऊँ, ये देखें, देखें, ठीक है। एक वायर उसके अंदर है और एक वायर उसके ऊपर है, और इसके ऊपर हम थोड़ी सी टेप जो है वो बेंड कर देते हैं, ये देखें। इसके ऊपर हमने टे को वो एडजस्ट कर देना है ताकि ये
ये एक वायर इसके ऊपर हो और एक इसके नीचे हो, ठीक है। इसको हमने देखें, इसको हमने ऐसे इसमें एडजस्ट ताकि जो वायर है वो बाहर ना निकले। ये देखें, देखें इसको हमने इसके ऊपर ऐसे टेप को ये देखें, ठीक है। और इसको हमने इससे काट लेना है। ये देखें, इसको हमने ऐसे काट लिया टेप को, ठीक है। ये देखें, इसको हमने ऐसे कर लिया। ये देखें अभी जो है, ये देखें आपके पास इस जगह पे आपको और भी टेप जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखें अभी जो है, ये देखें, यानी कि हमने अडाप्टर यानी कि जो पिन के आगे जो चार्जिंग जैक है उसके बगैर ही हमने फ़ैन को ऑन कर दिया। ये देखें, ये भी ऑन है, ठीक है। और ये देखें अभी जो है फ़ैन ऑन है। हम ऐसे एडजस्ट कर लेते हैं। ये देखें, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको हमारी जो ये वीडियो है, हमारी मेहनत जो है वो पसंद आएगी और आप इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। और इसको आप ख़ुद घर में ट्राई करने से पहले ये ध्यान में रख लें कि आप इस काबिल हैं कि आप ऐसे जो कनेक्शन हैं वो निकाल सकते हैं, या फिर इसको कनेक्शन को निकालने से पहले आप इसको मीटर के साथ पहले चेक कर लें ताकि आपको कन्फर्म हो जाए कि जो कौन सी वायर मनफी की है और कौन सी दूसरी है, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल्स में, जिसमें हम देखेंगे कि हम इस अडाप्टर को किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं, यानी कि इस अडाप्टर को ठीक करना वो कैसे पॉसिबल है। बहुत ऐसा होता है कि इस अडाप्टर की मदद से इस फ़ैन को काम करने के लिए जो करंट है वो मुहैया नहीं होता, तो इस अडाप्टर में कुछ कनेक्शन वगैरह ऐसे होते हैं जो रिपेयर करना हम बताएंगे। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हमारी वीडियो अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल को भी अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।